एयर कंडीशनर में सबसे ज्यादा क्या क्या समस्या आता है? एसी में सबसे आम समस्या कूलिंग कम होना है, जो आमतौर पर गंदे एयर फिल्टर के कारण होती है। धूल जमने से फिल्टर गंदा हो जाता है और हवा का बहाव रुक जाता है, फिर कूलिंग कम हो जाती है। कूलिंग कम होने पर गैस लीकेज भी हो सकता है। एक बात और, एसी में सबसे ज्यादा आने वाली समस्या नंबर 1, पानी टपकना। ट्रेन पाइप में गंदगी फंसने से इंडोर यूनिट से पानी गिरने लगता है। नंबर 2, आवाज करना। पंखे या मोटर में खराबी आने पर एसी से खड़खड़ाहट की आवाज आती है। नंबर 3, ट्रिपिंग। वोल्टेज कम ज्यादा होने या कंप्रेसर ओवरहीट होने पर एसी बार बार बंद हो जाता है। और कस्टमर के लिए यह बात है, महीने में एक बार एयर फिल्टर जरूर साफ करें और साल में कम से कम एक बार जेट प्रेशर सर्विस करवाएं। और ऐसी जानकारी के लिए शोएब ऐसी टेक्नीशियन को फॉलो करें। धन्यवाद।